नाम सारे भाईजान है और मेरे बड़े भाई हो। आपके सामने एक और वीडियो है मेडिल दवाइयों के बारे में। ये मुल्तानी कुक्का है और ये सबसे बड़े आयुर्वेदिक में आती है भाई। ये बलगम वाली खांसी में बहुत ही इसका अच्छा रिजल्ट है। जो मेरे बड़े बुजुर्ग, मेरे बड़े भाई, जिनको भी ये खांसी होती है बलगम वाली, उसमें इसका अच्छा रिजल्ट है। और नींबू पानी में मिला के इसको यूज करना चाहिए। और ये मुकेश आयुर्वेदिक क्लिनिक, गांव शेखपुरा, तहसील आसी, जिला हिसार पर ये मिलती है। और मेरे जो बाहर के फ्रेंड हैं, ये सिर्फ आप मेडिकल स्टोर से भी ले सकते हो और इसका बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है। इसको एक बार यूज करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आपका दिन शुभ हो।